हाय गाइस, वेलकम बैक टू आरजेड कार आइडियाज़। कैसे हो आप सब। आज का वीडियो में इंजन माउंटिंग K10 का रिप्लेस करेंगे। गाड़ी में बहुत ज़्यादा आइडलिंग में वाइब्रेशन था, इसलिए रिप्लेस कर दिए हैं। खाली टाइट करेंगे और टाइट करने के लिए एक बीट और लॉन्ग रॉड और एक टी हैंडल चाहिए और इसे हाथ से पहले टाइट कर देंगे। उसके बाद 4 बोल्ट रहता है, 3 नट 1 बोल्ट, इसे टाइट करेंगे। तो वीडियो को लाइक और शेयर सब्सक्राइब करें, कमेंट करें और आपके लिए फिर नेक्स्ट वीडियो लेके आएंगे। देखिए टाइट हो गया।